खांसी का घर पर घरेलू उपचार, होम रेमेडीज। 1. शहद, अदरक। 1 चम्मच शहद में थोड़ा अदरक का रस मिलाकर दिन में 2-3 बार लें। सूखी और बलगमी दोनों खांसी में फायदेमंद। 2. हल्दी वाला दूध। गर्म दूध में 1 चुटकी हल्दी मिलाकर रात को पिए। सूखी खांसी, एलर्जी और गले की सूजन में लाभकारी। 3. भाप लेना, स्टीम इनहलेशन। गर्म पानी की भाप 5 से 10 मिनट ले। बलगम ढीला करता है और सांस की नली साफ करता है। 4. गर्म पानी से गरारे, सॉल्ट वाटर गार्गल, गले की सूजन और दर्द में राहत देता है। 5. तुलसी शहद लौंग काढ़ा। तुलसी पत्ता, लौंग, अदरक उबालें, शहद मिलाकर लें। एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी है। दवाइयाँ, OTC मेडिसिन्स, सिथ इनमें से आमतौर पर सुरक्षित है। सूखी खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन सिरप, बेनाड्रिल ड्राई कॉफ, टॉसेक्स। बलगमी खांसी के लिए ग्वाइफेनेसिन एम्ब्रोक्सल, ब्रोमहेक्सिन, न्यूकोसोल्वन, एस्कोरिल। एलर्जी वाली खांसी के लिए सेटेरिजिन, लीवोसेटेरिजिन।